एक्टिवा 6G है जिसके हम टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं और इसमें नीचे से कुछ अजीब सी आवाज़ आ रही है जो आपको सुनाने की कोशिश करते हैं, आप समझना एक बार। दोस्तों आज को आपको आवाज़ आ गई होगी जो मैं आपको आवाज़ सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखते हैं वर्कशॉप ले जाकर क्या दिक्कत है इसके अंदर। फटाफट चलते हैं अपनी वर्कशॉप पर। शॉप में लाने के बाद हमने चेक किया है, नीचे से कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, यानी कुछ भी हिल नहीं रहा। बस क्या है कि प्ले इसमें नज़र आ रही है, प्ले थोड़ी सी जो पीछे की जो व्हील है इसके अंदर थोड़ी बहुत महसूस हो रही है, थोड़ी सी प्ले होती है जो। तो इसका पहले इसका व्हील खोलेंगे और चेक करते हैं कि इसकी सॉफ्ट में प्ले तो नहीं है। फिर इसका गियर बॉक्स खोल के देखेंगे। तो पहले इसका पहिया हटाते हैं फिर चेक करते हैं। व्हील हटाने के बाद देखा है प्ले इसके अंदर बहुत ही नॉर्मल है, ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है। फिर भी अगर इसका गियर बॉक्स खोल के देखते हैं कि अंदर बैरिंग वगैरह टूटा हुआ तो नहीं है, फिर चेक करेंगे आगे। तो चलिए खोलते हैं इसका। दोस्तों इस शॉट में भी प्ले देखने को मिल रही है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, मिला के देखेंगे। ये देखो, शायद आप देख पा रहे होंगे जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये प्ले भी हो रही है इसके अंदर, यानी गियर की बैरिंग में 100% कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो गियर बॉक्स यानी खोलना ही पड़ेगा इसका। तो इसके लिए फटाफट गियर बॉक्स ओपन करते हैं। लगभग सिंपल पहले की तरह ही है, जैसे पहले खुलती थी वैसे ही है। 3 बोल्ट बाहर है और 4 बोल्ट अंदर होंगे। 1 2 3, एक नीचे की तरफ है 4 इस तरफ। तो खोलते हैं फटाफट इसको साफ़ करके। गियर देख सकते हैं, गियर बॉक्स निकाल दिया है बाहर और चेक करते हैं इसके एक एक करके बैरिंग। पहले तो इसका ये वाला चेक करते हैं। ये देखिए अब अच्छे बाहर निकालने के बाद तो अच्छी तरह हिलने लग गया है बैरिंग, यानी ये बैरिंग तो 100% ख़राब है। एक तो ये वाले बैरिंग चेंज करेंगे, देखते हैं कितना नंबर बैरिंग है। ये देखिए इस तरह से कितना ज़्यादा हिल रहा है। इसको बैरिंग बाहर निकालते हैं और गियर बॉक्स में चेक करते हैं। तो बड़े वाले गिरारी ये वाले देख सकते हैं, गिरारी बिल्कुल सही है, गिरारी में कोई दिक्कत नहीं है। पर पहले अलग आती थी दोस्तों इसके अंदर, पहले मोटी और थोड़ी और हैवी आती थी इससे। तो थोड़ी सी क्वालिटी इसकी भी लो कर दी है, यानी पतली कर दी है। और बैरिंग और चेक कर रहे हैं इसका, इसमें प्ले इस वाले प्ले यानी इस वाले में बैरिंग प्ले है। लगभग दोस्तों सारे बैरिंग इसके डैमेज हो चुके हैं, ख़त्म है बैरिंग ये जो होता है। इसमें भी नॉर्मल प्ले है, यानी लगभग सारे बैरिंग इससे ख़राब हो चुके हैं। तो बैरिंग सारे निकालते हैं बाहर। मेरे हाथ में तो सवाल सारे बाहर निकाल लिए और साफ़ सफाई भी कर दी है और इसको वापस सेट कर रहे हैं। ये देखिए देख सकते हैं, इस तरफ नए बैरिंग लेकर आए हैं NRB के, कोई SKF के, जिसमें कौन सा मिला वो ले आए और इसको फिट करते हैं फटाफट उस बैरिंग को। और जो साइज़ होता है जो बैरिंग का, उसके लिए अलग एक प्रॉपर वीडियो बना देंगे सारे बैरिंग के साइज़ की। तो चलिए फटाफट इनको फिट करके और आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं सारे बैरिंग हमने इसमें ठोक लिए हैं। पहले आपको सारे बैरिंग चेम्बर में बिठा लेना है, जैसे कि हमने इसमें बिठा दिए हैं।
ये देखिए, और इसमें बैठा लेना है। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद डालेंगे क्लच की साफ्ट, ये इसमें डलेगी यहाँ पर ऐसे, और यहाँ पर डाल के ऐसे इसको ठोक लेनी है धीरे धीरे, तो ये अपने जगह पर बैठ जाएगी। ज़्यादा जोर शॉट नहीं मारनी है, धीरे धीरे आपको हथौड़ी से अंदर तक ठोकना है इसको, धीरे धीरे, ज़्यादा जोर नहीं, धीरे धीरे। देख सकते हैं सॉफ्ट पूरे अंदर तक बैठ गई है। इसके बाद क्या लगाना है, इसके बाद हम लगाएंगे छोटी वाली पिनियन गियर, ये वाली, इसको आप ऐसे डालेंगे, ठीक है, ये सेट हो गई है। इसके बाद डालेंगे इसकी बड़ी वाली आउटपुट साफ्ट, इसको ये ऐसे डाल देनी है। ये देखिए, यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद जो बड़ी वाली जो गियर बची है, पिनियन गियर की जो ऊपर लगेगी वो ऐसे लगानी है। तो आपको इस तरफ नज़र आएगी, जो पिनियन गियर की जो निशान है वो उसी की तरफ रखना है ऐसे, देख सकते हैं गियर यार पूरे सेट हो चुके हैं। और इसके बाद यहाँ पर डाउन लगाएंगे जो बुश होते हैं यहाँ के, एक आपको यहाँ पर लगानी है और एक लगाएंगे नीचे की तरफ, यहाँ पर लगेगी इस तरफ। और इसके बाद लगाएंगे अब इसकी पैकिंग, इसका आराम से बैठा लेना है, ये फट ना जाए। इसकी पैकिंग अलग होती है, जो पुरानी जो गाड़ी होती थी एक्टिवा उसमें अलग आती है, और ये वाली इसमें अलग है, ठीक है। अब इसके बाद ये इसका सीधा कवर अप्लाई कर देंगे, जो इसका जो गियर बॉक्स का है, ये देखिए सीधा ऐसे एज इट इज़ ऐसे ही लगा देना है। अब थोड़ा सा ठोक लगा करके आगे बैठा दें इसको। चेम्बर के बोल्ट लगा देंगे गियर बॉक्स के, इसमें टोटल 7 बोल्ट होते हैं, दो छोटे वाले हैं, वो एक यहाँ पर आएगा और एक यहाँ पर, ठीक है। और जो दो बाकी जो बोल्ट आप कहीं पर लगा सकते हैं, लगभग सारे सेम ही हैं। तो फटाफट से इनको कस लेना है लगा करके, तो टाइट कर लेते हैं फटाफट, फिर आगे दिखाते हैं इसको स्टार्ट करने के बाद। दोस्तों बोल्ट टाइट करने के बाद अब साफ्ट में प्ले नहीं है बिल्कुल भी, जब खोली थी इसमें बहुत ज़्यादा प्ले थी, मैंने आपको दिखाया था। अब इसके अंदर प्ले नहीं है, तो फटाफट से पूरी वो करते हैं फिट। और फाइनली आपको आवाज़ चेक कराएंगे, जो इसकी जो आवाज़ आ रही थी अजीब सी, बहुत ज़्यादा आवाज़ निकल रही थी चलते समय, तो वो चेक करेंगे चला करके। फटाफट फिट करते हैं अब इसको। स्कूटी हो चुकी तैयार बिल्कुल, तो इसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं, चेक करते हैं जो पहले जो आवाज़ आ रही थी क्या वो ठीक हुई है या नहीं हुई है अभी। चलो, तो दोस्तों आपने वो मैंने आपको पहले ही आवाज़ जो सुनाई थी, तो कितनी भयानक इसमें आवाज़ आ रही थी, वो आप चेक कर रहे हो, बिल्कुल भी आवाज़ अब नहीं आ रही है, नहीं ठीक हो चुकी है। ये देखिए, दोस्तों देख सकते हैं आवाज़ बिल्कुल भी अब नहीं आ रही है, यानी प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो चुकी है। जो गियर के जो बैरिंग थे कंप्लीट वो ख़राब थे।